तो कैसे हो आप लोग? एक्चुअली बढ़िया होंगे। अब देखो यार, मेरे को एक कीबोर्ड की आवश्यकता थी, इसलिए मैंने एक कीबोर्ड बाय किया है जो एलयू के ब्रांड फ्लिपकार्ट पे आपको 500 के आसपास मिल जाएगा। बाकी मैं इसको अनबॉक्सिंग फटाफट कर लेता हूँ, आप लोग को दिखाता हूँ। बाकी यार लुक को ऐसा कुछ दिखता है कीबोर्ड, और इसमें भाई RGB आपको मिल जाती है। लुक लाइक जिससे मैकेनिकल कीबोर्ड का फील आता है। एंड यार मैं तुमको सॉरी बोलना चाहूँगा कि मैंने काफ़ी टाइम से कोई वीडियोस अपलोड नहीं किए, और इसका कारण ये है कि मेरे एग्ज़ाम वगैरह चल रहे थे, इस वजह से मैं कोई भी किसी प्रकार की वीडियो अपलोड नहीं कर रहा हूँ। बाकी अभी आपको रेगुलर्स वीडियोस मिल जाएंगी। एंड देन मैं इसको लगाता हूँ एंड प्लग इन करता हूँ, आप लोगों को दिखाता हूँ इसका फुल रिव्यू। और हाँ यार, आप इसकी अगर ब्राइटनेस कम या ज़्यादा करना चाहते हो तो फंक्शन और अप एंड डाउन से आप इसकी ब्राइटनेस कम और ज़्यादा कर सकते हो। और अगर मोड चेंज करना है तो उसके लिए फंक्शन और 1 से आपको मोड चेंज कर लोगे। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।